अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक एक नई वीडियो के साथ। मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आप लोगों के सामने ही सारे परिंदे हमने बाहर निकाल दिए हैं, जैसा कि इनकी खुराक इनको डाल दी गई है और साथ में पानी में ग्लूकोज हमने डाल दिया है, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो इस तरीके से आपके परिंदे ग्लूकोज पीने से या कुछ और इस तरीके से बहुत सारे आइटम मैंने बताए हुए हैं, वो डालेंगे तो आपके परिंदे बिल्कुल अच्छे रहेंगे, इनको इतनी ज़्यादा गर्मी महसूस नहीं होगी। तो माशाल्लाह आज का दिन जो है, मैं आप दोस्तों के लिए 2 आज़मूदा टोटके लेकर आया हूँ। माशाल्लाह आप इनको इस्तेमाल करेंगे तो आपके परिंदे बिल्कुल गिरे हुए भी इंशाल्लाह उठकर बैठ जाएंगे। ये इतना माशाल्लाह बेहतरीन फार्मूला है, बहुत ही आसान है, कोई इतना ज़्यादा अखराजात नहीं है इसके ऊपर। घरेलू टोटका है, आप इसको घर पर बेहतरीन तरीके से अपने मुर्गियों को इस्तेमाल करा सकते हैं। जैसा कि गर्मी की वजह से मुर्गियों को मोशन लग जाना और इसके बाद नज़ला ज़ुकाम यानी गले में थोड़ी थोड़ी आवाज़ आना, और उसके बाद जो मेन प्रॉब्लम रहती है, मुर्गियां मुर्गे असील हों या फैंसी हों या कोई भी क्वालिटी की मुर्गियां मुर्गे हों जो टांगों से बैठ जाते हैं, उठ नहीं सकते, खड़े नहीं हो सकते, उन मुर्गों के लिए ये नुस्खा है। आप लोगों ने लेना है दही और उसके बाद 1 चम्मच लेना है हल्दी पाउडर। ये 2 आइटम मिक्स करके अच्छे तरीके से खुराक के अंदर, चाहे गंदम दे दें, चाहे फीड दे दें, चाहे कोई और चीज़ जो आप अपनी मुर्गियों को दे रहे हैं, उसके साथ मिक्स करके आप इनको लगातार 3 से 4 दिन दे दें। इंशाल्लाह आपके जो बैठे हुए मुर्गियां मुर्गे होंगे वो भी उठकर चलना शुरू कर देंगे। माशाल्लाह ये इतना बेहतरीन नुस्खा है, इसको आप लोगों ने ज़रूर आजमाना है। तो बाकी आप दोस्त देख सकते हैं हमारी आधी मुर्गियां अभी तक बंद हैं। तो वीडियो को यहीं पर ही एंड करते हैं, इंशाल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिए, ताकि इस तरीके से अपने घरों में सेटअप बनाएं।